अगर हमारे बारे में जानना तो हमारे दौरा बैठ। इन लोगों के मुंह में मत जावे, लोग तो पता नहीं क्या क्या कहे। और बाकी एक बात और ध्यान रहे, अब हम पहले जैसे बिल्कुल ना रहे। अगर हमारे बारे में जानना तो हमारे दौरा बैठ। इन लोगों के मुंह में मत जावे, लोग तो पता नहीं क्या क्या कहे। और बाकी एक बात और ध्यान रहे, अब हम पहले जैसे बिल्कुल ना रहे।